वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे बेसिकली कॉमन रिस्पायरेटरी सिम्टम्स के बारे में। कॉमन रिस्पायरेटरी सिम्टम्स की बात करें तो सबसे पहले सबके जहन में जाहिर सी बात है कफ़ आता है। कफ़ को बहुत से लोग इतना सीरियस नहीं लेते, लेकिन यही कफ़ ही होती है जो बाद में टीबी तक भी जा सकती है और बहुत ज़्यादा और प्रॉब्लम भी कॉज कर सकती है। तो स्टार्ट में हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे कफ़ से। Noisy expulsion of the air from the lungs at once is known as cough. A cough is a common reflex action that aims to clear the throat of the mucus or foreign irritants. अब इसका क्या मतलब कि जाहिर सी बात है जब कफिंग होगी तो जो भी म्यूकस या फिर फॉरेन इरिटेंट हमारे जो है माउथ के थ्रू इंटर हुआ है और अभी ज़रा गले में है तो वो कफिंग के थ्रू दोबारा बाहर आ जाएगा। तो ये एक तरह से हमारे पास प्रोटेक्टिंग मैकेनिज़्म है ताकि कोई भी फॉरेन पार्टिकल हमारे स्टमक में ना जाए बल्कि वो कफ के थ्रू बाहर आ जाए। देन हम बात करेंगे कॉजेज़। इसके कॉजेज़ क्या हो सकते हैं? अब ये दो तरह की हो सकती है, या तो ये हमारे पास एक्यूट होगी या तीन तरह की हो सकती है सॉरी, या तो ये एक्यूट होगी या तो सब एक्यूट होगी या फिर क्रोनिक होगी। अब इसको करेक्टराइज कैसे किया है? अगर तो 3 हफ्ते से कम की है ये कफ तब हम इसको एक्यूट कंसिडर करेंगे। अब एक्यूट में फर्दर क्या होगा? अपर रिस्पायरेटरी वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होंगे, जैसा कि कोल्ड होगी, ब्रोंकाइटिस होगा। और जो है अदर कॉजेज़ अगर हम इसके देखें तो एस्थमा, नमोनिया, पल्मोनरी एम्बोलिज्म और हार्ट फेलियर आ जाएंगे। देन जब हम बात करते हैं सब एक्यूट की, तो सब एक्यूट में हमारे पास आ जाता है वो कफ जिसको 3 से 8 हफ्ते हो चुके हैं। इसमें हमारे पास पोस्ट इन्फेक्शन कफ आ जाती है, जिसमें जो किसी भी इन्फेक्शन के बाद हुई है या फिर बैक्टीरियल साइनोसाइटिस से हुई है या फिर एस्थमा से हुई है। इसके बाद हमारे पास जो आता है वो है क्रोनिक कफ। क्रोनिक कफ वो होती है जो कि जो है मोर देन लास्ट 8 वीक्स हो चुके हैं, उसके मतलब 2 महीनों से ज़्यादा। इसमें हमारे पास एग्जांपल्स में क्रोनिक ब्रोंकाइटिस आ जाएगा, पोस्ट नेटल ट्रिप आ जाएगी, जीआईटी रिफ्लक्स डिजीज़ आ जाएगी, क्रोनिक ब्रोंकियल एस्थमा, टीबी, इंटेस्टाइनल लंग डिजीज़, ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा और एसीई इनहिबिटर्स। अब ये हो गई कॉजेज़ के बाद हम डिटेल से देख लेते हैं कफ की टाइप्स क्या होती हैं। अब आपने सुना होगा कि ये खुश्क खांसी है तो उसको हम कहते हैं ड्राई कफ, ठीक है। और इसी की दूसरी टाइप जो हम देखेंगे वो है प्रोडक्टिव कफ, जो हमारे पास म्यूकस जिसमें होता है। अब हम इस दोनों को बारी बारी देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बात जब करते हैं हम जो है ड्राई कफ की, तो ड्राई कफ सिंपलेस्ट कफ है जो कि ड्राई होती है, विच मीन्स इट डजेंट प्रोड्यूस द स्पूटम, मीन्स कि इसमें स्पूटम प्रोडक्शन नहीं हो रही। अब ऐसी कफ जिसमें स्पूटम नहीं है तो उसका ट्रीटमेंट प्लान डिफरेंट होगा एज़ कम्पेयर टू वो कफ जिसमें जो है स्पूटम प्रोडक्शन हो रही है। अब ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें, ट्रीटमेंट ऑफ द कॉज प्लस सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट एलिमिनेट करेगा इरिटेंट एक्सपोजर सच एज टोबैको, स्मोक, ऑक्यूपेशनल एजेंट्स एंड डिसकंटिन्यू कर देगा एसीई इनहिबिटर्स को और इसके साथ ही बीटा इनहिबिटर्स को भी। अब हम इसमें जो है इसके लिए साथ ही उन्होंने कुछ सिरप भी दिए हुए हैं, एक्टिफाइड डीएम, फोलोसिडीन और डेविनोल, टिक्साइलेक्स और इधर यहाँ पर और भी जो है सिरप दिए हुए हैं। इन सिरप के थ्रू भी हम जो है प्रोडक्टिव कफ का जो है ट्रीटमेंट ड्राई कफ का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अब बात आ जाती है हमारे पास प्रोडक्टिव कफ की। इफ़ कफिंग इज़ विद द म्यूकस इट इज़ प्रोडक्टिव कफ। अगर म्यूकस प्रोडक्शन हो रही है तो उसको हम फिर प्रोडक्टिव कफ कह रहे हैं। डिपेंडिंग ऑन द अंडरलाइन कॉज द म्यूकस में रेंज इन कलर फ्रॉम थिन एंड क्लियर आर कलरलेस टू थिक एंड येलो, ग्रीन आर सॉलिड वाइट। काफ़ी सारी वराइटीज बता दी कि किस किस कलर से किस किस कलर तक ये रेंज कर सकती है। देन हमारे पास बात आ जाती है प्रोडक्टिव कफ इज़ ऑफन ट्रिगर्ड बाय द 1S इन्फेक्शंस, इरिटेशन एंड 3 आइज़ की थ्रू जो है ये ट्रिगर होती है। अब वो 3 आइज़ कौन से होते हैं? वो आई फॉर इन्फेक्शन, आई फॉर इरिटेशन एंड आई फॉर इन्फ्लेमेशन। देन हमारे पास इसके बाद हमारे पास आ जाता है एडिशनल म्यूकस कैन एक्टिवेट द कफ रिसेप्टर इन एयरवेज एंड पेशेंट स्टार्ट कफिंग इट अप। उसके बाद हमारे पास आता है इसका ट्रीटमेंट प्लान। ट्रीटमेंट प्लान में इसके लिए भी सिरप्स वगैरह दिए हुए हैं और प्रोडक्टिव कफ के लिए जो है 2 एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिसको हम कहते हैं
डेक्स्ट्रोमेथाफिन और इसके अलावा सप्रेस कर देते हैं ये कफ रिफ्लेक्स को, और गॉसिफिन टू हेल्प द थिन एंड लूज म्यूकस। इसके अलावा एंड में जो सिरप दिए हुए हैं, इन सिरप के थ्रू भी हम जो है प्रोडक्टिव कफ का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। कोई इशू हो तो पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।